very good morning class. Here we are going to learn our next lesson of class 5th, chapter 6, Every Drop Counts. In this lesson, we are going to learn about the importance of water and how in olden days people used to maintain the rain water to use it for the whole year, how dams were built, how lakes were built. So, in this lesson, we are going to learn about the whole history and the present time scenario about water and water collection and importance of water. Long, long ago, this is a picture of Gat Sesar. Sesar means lake. King of Jaisalmer got it made 650 years ago. With the help of the people all around the lake, there are ghats with steps leading to the water. Decorated verandas, large halls, rooms and much more. People came here to celebrate festivals and for programs of music and for programs and music and dance. Children came to study in the school on the ghat. The talab belonged to everyone and everyone took care to keep it clean. Rainwater collected in the lake spread over many miles. It was made in such a way that when the lake was full, the extra water flowed into another lake at the lower level. When that too filled up, the extra water flowed into the third and as soon on filling the 9 such interconnected lakes. The collected rainwater could be used throughout the year and there was no shortage of water. Today, Gat Sesar is no more in the use. Many new buildings and colonies have come upon in between those 9 lakes. Now, the water does not get collected in these lakes but just flows away and is wasted. So, Gat Sesar, this is a picture of Gat Sesar, jahan pe वहाँ के गदसेसार के जो किंग थे उन्होंने कुछ 9 लेक्स का 9 लेक्स बनाए थे स्टेप बाय स्टेप. और जब भी बारिश होती थी तो बारिश के पानी को उन लेक्स में कलेक्ट किया जाता था. जब पहली लेक में पानी ओवरफ्लो होता था तो वो सेकेंड उससे नीचे वाली लेक में जाता था. जब नेक्स्ट लेक से वो ओवरफ्लो होता था तो थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, इस तरीके से 9 लेक्स जो है वो वाटर से फिल्ड अप हो जाती थी और उन्हें थ्रू आउट द ईयर कभी पानी की कमी महसूस नहीं होती थी. इन लेक्स को साफ रखने की जिम्मेदारी सभी की थी क्योंकि वो लेक सभी का था. तो पहले के टाइम में लोग लेक्स और पॉन्ड्स को बिल्डअप करके और पानी को कलेक्ट किया करते थे. Through the eyes of Al-Biruni. More than 1,000 years ago, a traveler came to India. His name was Al-Biruni. The place that he come from is now called Uzbekistan. Al-Biruni carefully observed and noticed down the detail of all that he saw. He wrote specially about those things that he found very different from his own country. Here is a part of what he wrote about the ponds of that time. So, Al-Biruni, thousands of years ago, बहुत केयरफुली नोटिस किया और ऑब्ज़र्व किया. जब वो इंडिया आए थे यहाँ की बहुत सारी ऐसी डिफरेंट चीज़ें थीं, बहुत ही स्पेशल एक्टिविटीज़ थी जिसको उन्होंने नोट डाउन किया था अपनी एक बुक में, जिसमें उन्होंने बताया था कि इंडिया के लोग बहुत ही ज़्यादा स्किल्ड हैं पॉन्ड्स और लेक्स को बनाने के लिए. माई कंट्री मैन वुड बी सरप्राइज टू सी देम. मेरे देशवासी उसे देख कर बहुत ही सरप्राइज होंगे. They pile up huge rocks and join them with iron rods to build raised platform. वो बड़े बड़े rocks को join करते हैं rods की help से platforms बनाते हैं. All around the lake के चारों तरफ. Between these there are rows of long staircases. इनके बीच में बहुत ही लंबे rows बनाए जाते हैं जो staircase के होते हैं. Going up and down जिसकी help से लोग अप जाते हैं और डाउन जाते हैं. द स्टेप्स फॉर गोइंग अप एंड कमिंग डाउन आर सेपरेटेड. ऊपर जाने के लिए स्टेप्स अलग हैं और नीचे जाने के लिए स्टेप्स अलग हैं. सो देयर इज़ अ लेस क्राउडिंग, जिससे क्राउड वहाँ पर बहुत कम होता है, भीड़ कम इकट्ठा होती है. टुडे व्हेन वी स्टडी हिस्ट्री वी कैन लर्न अ लॉट अबाउट दोज डेज फ्रॉम द राइटिंग्स ऑफ अल-बिरूनी. दिस स्टैम्प केम आउट इन 1973, 1000 ईयर
आफ्टर हिज बर्थ, उनके 1000 साल के जन्म के बाद ये स्टैम्प बाहर आया था, जिससे पता चला था कि अलबिरूनी उज़्बेकिस्तान से आया हुआ था। हियर इन दिस मैप वी कैन सी, ये हमारा भारत है, क्लियर। भारत के ऊपरी हिस्से पे यहाँ पाकिस्तान है, और ये रेड एरिया दिस इज़ उज़्बेकिस्तान, उज़्बेकिस्तान जहाँ से अलबिरूनी आया था। एंड ये क्या है, ये लॉन्ग प्लेटफॉर्म है, और जिसे चबूतरा कहा जा सकता है, ठीक है, जो पहले के टाइम में लोग बिल्डअप किया करते थे। एंड दिस इज़ अलबिरूनी, जो उज़्बेकिस्तान से आया था, जिसने इंडिया के इन एक्टिविटीज़ को देखकर जो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हुआ। सो नाउ लेट्स चेक आउट दी नेक्स्ट पार्ट। बिसाइड ड्रॉप बाय ड्रॉप बिसाइड्स जैसलमेर मेनी प्लेसेस इन राजस्थान गेट वेरी लिटिल रेनफॉल। हियर इट रेन फॉर ओनली 10 to 12 days इन द एंटायर ईयर, समटाइम्स नॉट इवन दैट मच। द रिवर्स हियर डू नॉट हैव वाटर इन देम ऑल अराउंड द ईयर, एंड येट मोस्ट ऑफ द विलेज इन दीज एरियाज डिड नॉट हैव अ शॉर्टेज ऑफ वाटर। पीपल न्यू दैट एवरी ड्रॉप ऑफ वाटर वॉज प्रीशियस। लेक्स एंड जहाज वर मेड टू कलेक्ट दीज प्रीशियस ड्रॉप ऑफ वाटर। वाटर वॉज एवरी वंस नीड, वन एंड ऑल कम टुगेदर इन दिस वर्क। पहले के टाइम में इवन राजस्थान के ऐसे बहुत सारे एरियाज़ हैं जहाँ पर पूरे साल भी सिर्फ 10 से 12 दिन बारिश होती है, और कई कई साल तो पूरे साल बारिश नहीं होती है। तो वहाँ के लोग सर्वाइवल के लिए बड़ी बड़ी डैम्स लेक्स को बनाते हैं, और उनमें पानी को कलेक्ट करके रखने का काम करते हैं, जिससे कि उन्हें पानी की कमी या किल्लत ना हो। और इन सारे कामों में बड़े बड़े बिजनेसमैन और सभी लोग एक साथ इकट्ठा होकर के इन कामों को किया करते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं, ये राजस्थान का मैप है, राजस्थान के एरिया का मैप है, जो ये पूरा रेड एरिया है, ये वो एरिया है जहाँ पर बिल्कुल भी पानी नहीं है। येलो एरिया जहाँ पे बहुत कम पानी है, और उसके बाद से ग्रीन एरियाज जहाँ पर सफिशियंट अमाउंट ऑफ वाटर है, क्लियर। सो राजस्थान में बहुत ही मुश्किल से लोग पानी को कलेक्ट करके और थ्रू आउट द ईयर यूज़ करने का काम। एज वी कैन सी इन दिस पिक्चर, ये लेडी क्या कर रही है, इन्होंने भी अपने घर में एक छोटा सा एरिया बना रखा है, ये पाइप, जो छत के पानी को, जो बारिश का पानी छत पर कलेक्ट होता है, उस पानी को पाइप के थ्रू नीचे नीचे उस पाइप को सेटल किया है, और वहाँ पर पानी को कलेक्ट कर रही हैं, और बाल्टी से वो पानी को यूज़ करने के लिए जो है कलेक्ट कर रही हैं। ओके, सो एवरी हाउस हैड अ सिस्टम टू कलेक्ट रेन वाटर। राजस्थान में हर घर में पानी को कलेक्ट करने का सिस्टम है। लुक एट दिस पिक्चर, इस पिक्चर में जो हम देख रहे हैं, ये सीढ़ियों के थ्रू स्टेप बाय स्टेप्स बने हुए हैं, ये एक वेल है, ठीक है। हाउ डू यू थिंक दिस रेन वाटर दैट फॉल्स ऑन द रूफ विल रीच द अंडरग्राउंड टैंक। सो सिंपली ये क्वेश्चन का आंसर हमारे इस पिक्चर में दिया हुआ है, पाइप के थ्रू ये अंडरग्राउंड टैंक तक जाएगा। सो पहले के टाइम में या इवन राजस्थान में अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो पानी का कलेक्शन करने का काम करते हैं, अदरवाइज उन्हें थ्रू आउट द ईयर बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ सकता है। लॉन्ग एगो पीपल यूज टू मेक लॉन्ग जर्नीज विद देयर कारवास ऑफ फैमिलीज एंड गुड्स विद देयर कारवास ऑफ एनिमल्स एंड गुड्स। तो पहले के टाइम में लोगों को बहुत लंबी जर्नी करनी पड़ती थी। पीपल फेल्ट इट वॉज गुड थिंग टू गिव वाटर टू थर्स्टी ट्रैवलर्स। तो लोगों को लगता था कि थर्स्टी ट्रैवलर्स को, दूसरों को पानी देने के लिए, मतलब थर्स्टी ट्रैवलर्स को पानी पिलाना अच्छी बात है, जो अब भी मानी जाती है। दस दे बिल्ट मेनी ब्यूटिफुल स्टेप वेल्स, जिसके वजह से वो बहुत अच्छे खूबसूरत स्टेप वेल्स बनाते थे, ताकि जो भी लोग ऐसे हैं जो ट्रैवल कर रहे हैं उन्हें पानी की दिक्कत ना हो। सो कस्टम रिलेटेड टू वाटर, सो हमारे देश में बहुत सारे ऐसे कस्टम हैं जो वाटर से रिलेटेड हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि हमारी लाइफ जो है वो वाटर की वजह से है। सो बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर मैरिड वेमेंस जो हैं वो पानी को, पानी की पूजा करती हैं, या ब्राइड्स जो होती हैं, न्यूली ब्राइड्स, वो पानी की पूजा किया करती हैं। सो हियर
इस पिक्चर में हमें कुछ डिज़ाइनर टैप्स दिख रहे हैं। तो पहले के टाइम में लोग बहुत खूबसूरत डिज़ाइंस बनाया करते थे ताकि पानी का, जहाँ से हमें पानी मिलता है, वो एरियाज और भी ज़्यादा सुंदर दिख सकें। सो नाउ थिंक ओवर इट, इन 1986 देयर वॉज नो रेन इन जोधपुर एंड द सराउंडिंग एरियाज। पीपल रिमेंबर्ड द ओल्ड एंड फॉरगॉटन स्टेप वेल्स। दे क्लीन द स्टेप वेल एंड मोर देन 200 ट्रक्स ऑफ गार्बेज वॉज टेकन आउट ऑफ इट। पीपल ऑफ द एरिया कलेक्टेड मनी। द थर्स्टी टाउन गॉट वाटर फ्रॉम द स्टेप वेल। आफ्टर अ फ्यू ईयर्स इट रेन्ड वेल एंड अगेन द स्टेप वेल वॉज फॉरगॉटन। पहले के टाइम में जोधपुर में बहुत सारे जो है वो स्टेप वेल्स बनाए जाते थे, लेकिन अब जो है धीरे धीरे स्टेप वेल्स को के यूज़ को कम कर दिया गया है, तो लोग भूल चुके हैं। बट अगेन जब पानी की कमी होनी स्टार्ट हुई है तो लोगों ने फिर से स्टेप वेल्स को बनाना शुरू कर दिया है। द स्टोरी टुडे, लेट अस सी द डिफरेंट वेज इन विच पीपल मैनेज वाटर टुडे। सी द पेज 57 एंड डिस्कस। सो इस पेज में हम देख सकते हैं कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो टैंकर्स जब आते हैं तो वहाँ पर लाइन लगा करके पानी लेते हैं। जल बोर्ड के थ्रू टैंकर्स आते हैं, पहली पिक्चर में दिखाया जा रहा है जहाँ पे लोग लाइन में लग के और पानी को कलेक्ट करने जाते हैं। दूसरे पिक्चर में दिखाया गया है कि स्टेप वेल की हेल्प से लोग वाटर कलेक्ट करते हैं। थर्ड पिक्चर में रेन वाटर को कलेक्ट किया जाता है और उसी वाटर को यूज़ किया जाता है। फोर्थ पिक्चर जहाँ पर टैप से वाटर मिलता है, एंड नेक्स्ट पिक्चर जहाँ पे हैंडपम्प से वाटर मिलता है। उसके बाद जो अनदर पिक्चर है वहाँ पर भी जल बोर्ड पाइपलाइन की हेल्प से पानी आता है। नेक्स्ट इज जहाँ पर मोटर है, जो आज की डेट में सभी के घरों में है, इलेक्ट्रॉनिक मोटर्स की हेल्प से पानी कलेक्ट हो रहा है। एंड लास्टली सम पीपल यूज टू ट्रैवल टू द रिवर्स एंड वो वहाँ से पानी को कलेक्ट करके ले आते हैं। दिस इज़ हाउ वी गेट वाटर। सो नाउ अब यहाँ पर हमें ये जो लेटर दिया गया है जल बोर्ड का, हमें ये डिस्कस करना है, ये जानना है कि इस लेटर में क्या क्या चीज़ें मेंशन की गई हैं। जैसे कि सबसे पहले हमारा नाम, हमारा हाउस नंबर मेंशन होता है। देन ये मेंशन होता है कि वो डेट, कौन सी डेट से कौन सी डेट का वाटर बिल हमें पे करना है, कौन सी संस्था है जिसे हमें पानी का बिल पे करना है, जो हमारे एरिया के होंगे जल बोर्ड के मेन, उन्हें हमें पानी देना होगा, क्लियर। और लास्टली यहाँ पर अमाउंट दिया गया है कि कितना पैसा हमें पे करना है। सो हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें पानी का बिल पे करना होता है, बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें पानी का बिल नहीं पे करना होता है। ओके, इट कैन बी डन। देर आर सम ग्रुप्स दैट वर्क हार्ड टू ब्रिंग वाटर टू द पीपल ऑफ डिफरेंट एरियाज। दे आस्क द एल्डर्स अबाउट द वाटर अरेंजमेंट इन देयर टाइम्स। दे रीबिल्ड द ओल्ड लेक्स एंड जोहार्स एंड ऑल्सो बिल्ड न्यू वंस। सो कुछ ऐसे भी ग्रुप्स हैं जो लोगों के लिए काम करते हैं और वो पुराने बूढ़े लोगों से ये जानने की या इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि पहले के टाइम में लोग किस तरीके से पानी को कलेक्ट करके यूज़ किया करते थे, और वो उन लेक्स को, डैम्स को दोबारा से रीबिल्ड करते हैं, दोबारा से उन्हें बनाते हैं। दिस इज़ दरकी माई, शी लिव्स इन अ विलेज इन दी अलवर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान। ये राजस्थान के अलवर डिस्ट्रिक्ट में रहती हैं। द वूमेन of the village used to spend the entire day looking after their home and animals. ये लेडी पूरा दिन अपने एनिमल्स और घर की देख रेख में बिताती थी। Sometimes it took them all night to pull water. कभी कभी पूरी रात इन्हें पानी निकालना पड़ता था from the well, कुओं से, for animals के लिए in the summer, गर्मियों के मौसम में। When the wells dried up, जब wells सूख जाते थे, they had to leave the village, उन्हें गांव छोड़ना पड़ता था। डरकी माई हर्ड अबाउट दिस ग्रुप, इन्होंने इस ग्रुप के बारे में सुना, एंड आस्क देम फॉर हेल्प, और इन्होंने हेल्प के लिए पूछा। टुगेदर द पीपल फ्रॉम द ग्रुप एंड द विलेज डिसाइडेड टू मेक अ लेक, और इन लोगों ने विलेज के लोगों को इकट्ठा करके और उनसे बात की और एक लेक बनाने के लिए डिसाइड किया। द प्रॉब्लम ऑफ फूड एंड वाटर फॉर एनिमल इज़ नाउ लेस। अब यहाँ पर लेक है और ये बारिश के पानी को कलेक्ट करते हैं और इनके सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी हैं। पीपल गेट मोर मिल्क, लोगों को ज़्यादा मिल्क मिलता है, एंड दे हैव स्टार्टेड अर्निंग मोर। अब इनकी लाइवलीहुड जो है वो पहले से नॉर्मल हो चुकी। ये है तरुण भारत संघ, क्लियर, तरुण भारत संघ, और ये है तरुण भाई जिन्होंने
बहुत सारे हज़ारों लेक्स, हज़ारों ट्यूब वेल्स को रीबिल्ड किया है और लोगों की हेल्प की है। ओवर 8,000 वाटर टैंक्स उन्होंने बनाया है। ओवर 1,000 इन 1,000 राजस्थान विलेजेस में इन्होंने लोगों की हेल्प की है विद दिस कॉन्सेप्ट कि हमें वाटर को कलेक्ट करना है, उसे सेव करना है, और हमारे पास वाटर है तो हम बहुत सारी चीज़ों में को ओवरकम कर सकते हैं। सो इन दिस लेसन वी हैव लर्न अबाउट the importance of water, how people used to get water differently in the different region of our country, कैसे लोग पहले के टाइम में पानी को कलेक्ट करके स्टोर करके रखा करते थे, बट आज के टाइम में हम पानी को स्टोर नहीं करते हैं, हम अंडरग्राउंड पाइप्स बिठा करके और पानी को सोख कर लेते हैं, जिसकी वजह से तालाब सूखते चले जा रहे हैं या ट्यूबवेल सूख रहे हैं। सो ये हमें नहीं करना चाहिए। वी मस्ट कलेक्ट द रेन वाटर और उसे हमें यूज़ में लाना चाहिए ताकि हमारी जो अर्थ है उस पर पानी सेव हो सके प्रॉपरली। हम धरती का पानी अंडरग्राउंड वाटर को हम निकालते हैं जिसके वजह से सारे ट्यूबवेल सूख जा रहे हैं, धीरे धीरे रिवर सूख रही हैं और फिर प्लांट्स को भी हार्म पहुँचता है, तो वो पानी हमें नहीं ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। हमें रेन वाटर को का कलेक्शन भी करना चाहिए हमारे डेली यूज़ के लिए या हमारे यूजेस के लिए। सो नाउ हियर आर लेसन इज फिन हमार हाउ आर लेसन इज कंप्लीटेड एंड लेट्स एंड अप द लेसन एंड टिल देन टेक केयर एंड हैव अ गुड डे।